Assalamualaikum friends, welcome back to my channel Teacher Guide. I hope everyone is fine, okay, parents and teachers. Again, I am here with my third lesson, letter K. My first lesson was on letter A and phonic A. Second lesson was on letter B and phonic B. And today is the day of third lesson. So let's start that lesson before wasting our time. And if you are new on my channel, do subscribe my channel, share with others, and help those who need really. Okay, today is the introduction of letter C. C sound is K. C sound is K. Do like me, like I'm making my lips K. Stretch your cheeks K, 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 K. Very good. Okay, this is time for circle time. And in circle time, I have already told you that what we have to do, we have to start with Dua, Rabbi, Zidni, Ilma, and then we will move towards first Kalma. After that, we will introduce months and days of the week. And which month is going on, you have to highlight. Like suppose it's January, so you will tell them that how many months are there in a year. There are 12 months, and which month is this? This is January or February, whatever month is going on. And like this, you have to tell them about days too. Like how many days are there in a week? There are 7 days. And which day is today? Today is Sunday, Monday, Tuesday, which day? Then we will show them the flashcards of seasons. And you have to integrate your seasons with your traditions, food, clothes. You have to show them a card of letter C and how to make these flashcards. I have already teach you, and inshallah I will give my link in description box. Watch that video too, and how to design your own flashcard, how to design your worksheet, and how to design tracing patterns. Along with those who kids are facing problems in reading and writing practice, already I have made videos on that too. So check out description box for those videos individual, and more information is given over there. Okay, now let's move to our words. C sound is k k k k car, k k k caterpillar, k k k carrot, and k k cat. Like this, you have to introduce sound. C sound is k. Let's repeat again. K car, k caterpillar. What is the beginning sound? K caterpillar, k carrot, and k cat. जब उनको ओरली रिकग्निशन बहुत अच्छे से हो जाए, हर ऑब्जेक्ट का अच्छे से पता चल जाए, मेमोराइजेशन हो जाए, देन यू विल मूव टू वर्ड्स ऑन राइटिंग प्रैक्टिस एंड कलरिंग. ठीक है, और जब रिकग्निशन हो जाए, हमने लेटर ए लेटर बी दोनों कर लिए हैं. अब आपने क्या करना है, आपने उन सब कार्ड्स को मिक्सअप करना है एंड आस्क देम टू फाइंड आउट लेटर बी फ्रेंड व्हिच व्हाट कम्स विद ब, व्हाट कम्स विद ए एंड व्हाट कम्स विद ख. इस तरह आप मल्टीपल कार्ड मिक्सअप कर दें और वो उसमें से निकालें, ताकि आपको ये अंदाजा हो जाए जो आपने प्रीवियस साउंड और अल्फाबेट्स बच्चों को करवाए कि उनकी रिकग्निशन स्ट्रॉन्ग है कि नहीं है, उन्हें अभी तो याद है कि नहीं है. बजाय आगे जाने के पता चले वो पीछे का भूल चुके हों और आप आगे आगे जा रहे हो, तो ये एक्टिविटीज करते हैं. ठीक है, मिक्सिंग कार्ड मिक्सिंग. ओके, नाउ स्टेप टू, रिकग्निशन ऑफ ऑब्जेक्ट्स दैट बिगिन विद साउंड. यू हैव टू गिव टू टू पिक्चर्स एंड आस्क देम टू कलर द करेक्ट पिक्चर. ख केक एंड ख इज फॉर केक. देन एक्टिविटी टाइम. टुडे वी आर गोइंग टू मेक अ काउ विद लेटर ख. इट्स वेरी इजी, वेरी सिंपल. आप प्रिंट आउट भी ले सकते हैं और आप खुद भी ड्रॉ कर सकते हैं. And things you need: white A4 paper, black marker, black A4 paper, glue stick, and the scissors. I have already shown you the picture. Like this, you have to make a cow face, make a hollow k, and make a tail, and paste this face on the k, and paste this tail over here. And after that, आप क्या कर सकते हैं? आप इस तरह से spots बना लें और उनसे कहें कि इसे black color करें इस तरह से. Or you can do thumb printing. Thumb printing भी आप कर सकते हैं black color से. That's your choice. एक एक्टिविटी को आप किस तरह यूटिलाइज करते हैं, किस तरह एनहांस करते हैं, दैट डिपेंड्स ऑन यू. यू हैव टू बी मल्टी थिंकर एंड मल्टी टास्कर एज अ पेरेंट एज अ टीचर. ओके, नाउ दिस टाइम इज फॉर राइटिंग प्रैक्टिस. सो हाउ वी विल मेक अ ख. फर्स्ट वी विल डू इन हॉलो, एंड आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू, यू कैन डू हॉलो. इन हॉलो ड्रेसिंग यू कैन यूज पेंट्स, यू कैन यूज क्रियॉन्स, यू कैन यूज थंब प्रिंटिंग, यू कैन डू कोलाज वर्क इन दैट. दैट्स योर चॉइस. ठीक है, और आप क्रियॉन से भी ट्रेसिंग कर सकते हैं. अगर बच्चा इंटरेस्ट नहीं ले रहा ट्रेसिंग में, आप कोलाज वर्क दे दें, आप कुछ भी दे सकते हैं. अभी इस वक्त मोटो जो है वो फॉर्मेशन याद करना है. ठीक है, मेक अ ख विद योर टू फिंगर्स. ख, मेक अ ख इन द एयर. ख ख, इस तरह आप प्रैक्टिस करवाएंगे. एंड हाउ दे हैव टू ट्रेस, मेक अ ख, अपर केस ख, एंड नाउ मेक अ ख, लोअर केस ख. यस, अब देखिए मैंने अपनी वॉइस अप एंड डाउन की ताकि उनको अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो कि अपर केस मेक अ ख. यस, इट्स अपर केस. मेक अ ख, इट्स लोअर केस. आप दिखा नहीं रहे पर अपनी वॉइस टोन से आप बच्चों को डिफरेंस बता रहे हैं. ठीक है, ये बहुत जरूरी है, ये जरूर किया करें बच्चों के साथ, इससे वो कभी भी मिस्टेक नहीं करेंगे. देन यू हैव टू मूव टू वर्ड्स डॉटेड ट्रेसिंग. मेक अ ख. ठीक है, पहले ये होलो ट्रेसिंग अच्छे से हो जाए, फिर आप डॉटेड ट्रेसिंग पर जाएंगे. कोई जल्दी नहीं है, आराम से टेक
लेट देम टेक देयर ओन टाइम, ठीक है, भागना नहीं है, सुकून से आराम से करनी है हर चीज़ स्टेप बाय स्टेप। उसके बाद आपको इंट्रोड्यूस करवाने हैं राइटिंग प्रैक्टिस स्टेप 4। आप मैथ्स की बिग ब्लॉक्स वाली कॉपी भी ले सकते हैं, आप मॉन्टेसोरी ग्रीन बोर्ड भी ले सकते हैं, आप व्हाइट बोर्ड भी ले सकते हैं, आप किसी भी A4 पेपर पे इस तरह की लाइन्स ड्रॉ करके भी दे सकते हैं, दैट योर चॉइस। और वो इन ब्लॉक्स में क्रेयॉन से भी ट्रेस कर सकते हैं, वो ब्लैक बोर्ड पर चॉक से भी ट्रेसिंग कर सकते हैं। पहले आपने ब्लॉक्स में देना है ताकि जब हॉलो बड़ा बड़ा लिख लिया है उन्हें, अब हमें उनको छोटा करना है, कंप्रेस करना है साइज में, तो हम पहले ब्लॉक्स देखें ताकि वो ब्लॉक्स में लिखना सीखें। देन वी विल गिव दैम स्ट्रेट लाइन्स कि वो अब सीधी लाइन्स पर लिखना सीखें। बॉक्स में लिख लिया, अब सीधी लाइन्स, देखिए हम आहिस्ता आहिस्ता अपनी राइटिंग को रिड्यूस कर रहे हैं उनको 4 लाइन्स पर लाने के लिए। नाउ यू विल इंट्रोड्यूस आफ्टर दैट, इतनी मेहनत के बाद बॉक्स, प्लेन लाइन्स, वाइट बोर्ड्स, ब्लैक बोर्ड्स विद चॉक, मॉन्टेसरी बोर्ड, A4 शीट्स, उसके बाद आपने इंट्रोड्यूस करवानी है इंग्लिश 4 लाइन्स, ठीक है। एकदम से इंग्लिश 4 लाइन्स नहीं देनी बच्चों को, ये याद रखें, ज्यादती ना करें उनके साथ। पहले उन्हें स्टेप बाय स्टेप ट्रेसिंग सिखाएं, उसके बाद 4 लाइन्स दें। अगर आप नहीं देंगे आपका बच्चा सारी ज़िंदगी कन्फ्यूज रहेगा और कभी भी उसकी राइटिंग इंप्रूव नहीं होगी, ठीक है। अब आपने उन्हें बताना है दैट हाउ दे हैव टू ट्रेस, दे हैव टू स्टार्ट फ्रॉम द रेड लाइन फॉर अपर केस एंड दे हैव टू जस्ट द ब्लू लाइन, थर्ड ब्लू लाइन। अगर कलर रिकग्निशन में कन्फ्यूज हैं, प्रॉब्लम हो रही है, आप इस तरह नंबर्स लिख दें 1, 2, 3, टच द वन फर्स्ट लाइन एंड गो टिल द थर्ड लाइन लाइक दिस, यू हैव टू राइट अपर केस। एंड हाउ वी विल राइट लोअर केस, वी विल राइट इन लाइन 2 एंड 3, सी make a k, same formation, okay। So if you like my video, share with your friends, family members, teachers, those who are new in teaching field and those who don't want to send their school in preschools, don't worry, अपने बच्चों को घर में ही पढ़ाएं, कोर्स अवेलेबल हैं। और फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम है, अगर आप किसी चीज़ में गाइडलाइन लेना चाहते हैं, अगर आपके बच्चे ऑलरेडी स्कूल जा रहे हैं और आप कन्फ्यूज हैं, डू लेट मी नो इन कमेंट बॉक्स। आई एम वेटिंग फॉर योर रिमार्क्स एंड कमेंट्स। टेक केयर, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।